एक छोटे से गांव में रामू नाम का एक गरीब आदमी रहता था। उसकी झोपड़ी टूटी फूटी थी और उसके पास खाने के लिए भी बहुत कम था। आज फिर बस थोड़ा सा ही अनाज है, कैसे गुजारा होगा। रामू की झोपड़ी के पास एक बड़ा पेड़ था जहां दो चिड़िया रहती थीं। वे हमेशा खुश रहती थीं। चलो आज नए खेत से दाना ढूंढते हैं। हाँ, और वापस आकर आराम करेंगे। अचानक एक दिन तेज आंधी आई। पेड़ हिलने लगा और चिड़ियों का घोंसला टूट गया। हमारा घोंसला टूट गया। अब हम कहाँ रहेंगे? हमारे दाने भी उड़ गए। रामू ने चिड़ियों को दुखी देखा। उसके पास खुद खाने को कम था, फिर भी उसने मदद करने का सोचा। मेरे पास थोड़ा ही सही, लेकिन इन्हें देना चाहिए। चिड़ियों ने देखा कि रामू खुद भूखा रहकर उनकी मदद कर रहा है। हमें भी इसकी मदद करनी चाहिए। देखो ये इंसान कितना दयालु है। अगले दिन से दोनों चिड़िया दूर दूर से दाने लाकर रामू की झोपड़ी के पास डालने लगीं। लेकिन इस बार कुछ अलग था। वे सिर्फ छोटे दाने ही नहीं, बल्कि कभी-कभी चमकदार बीज भी लाती थीं। ये दाने कहाँ से आ रहे हैं और ये चमक क्यों रहे हैं? ये खास बीज हैं, इन्हें बोकर देखो। रामू ने उन बीजों को अपनी झोपड़ी के पास बो दिया। कुछ ही दिनों में वहां हरे भरे पौधे उगाए, जिनमें जल्दी ही सुनहरे दाने लगने लगे। ये तो सामान्य अनाज से भी ज्यादा है। अब मैं भूखा नहीं रहूंगा। अब रामू के पास काफी अनाज हो गया था। वह चाहे तो अकेले आराम से जी सकता था, लेकिन उसने कुछ और सोचा। जैसे मैंने चिड़ियों की मदद की, वैसे ही मुझे गांव के और लोगों की भी मदद करनी चाहिए। रामू ने अपने अनाज को गांव के गरीब लोगों में बांटना शुरू कर दिया। धीरे धीरे पूरा गांव खुशहाल होने लगा। रामू, तुमने हमारी जिंदगी बदल दी। ये सब उन चिड़ियों की वजह से है। एक दिन चिड़िया फिर रामू के पास आई। रामू, असली जादू बीजों में नहीं, तुम्हारी दया में था। अगर तुम्हारा दिल अच्छा न होता तो ये चमत्कार कभी नहीं होता। अब रामू, चिड़िया और पूरा गांव खुश थे। पेड़ पर फिर से घोंसला था और हर सुबह खुशियों की चहचहाहट गूंजती थी। सच्ची दया और निस्वार्थ मदद ही असली जादू है, जो सिर्फ हमारी नहीं बल्कि दूसरों की जिंदगी भी बदल सकती है।